Yeah. Can you remind us what Ekta have given us last sex and No, I've just come here for the opening, and I hope it's going to be completely opposite the negative sense of everything. So I just hope it's going to be a good time. I just look forward to be with my friends, which I don't get that much of a chance to be with. A good location, a good place, and good music. Actually, it's a friend's event, so she's invited us. So I'm just here to support her. Thank you. Okay, in a general sense, LSD stands for a lot of ecstasy, which is about happy times. That's exactly what we expect here, in terms of good times, good food, good company. Yeah. LSD is Deepak. For love, Sahil and Deepak. Oh, love, Sahil and dance. For me, LSD is it's a club, and my friend Sahil is the owner, and we are here just to support him. And have a good time in LSD. Yeah. Good times. Yeah. Good times. So what are the three things you look into whenever you go out, especially with a nightclub and all? See, we look for the good ambience, food, and the friends around me. Obviously, these three things are the most Which important. Which city you think the best nightlife have? Obviously, Bombay. Bombay. Mumbai. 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 Bombay Deepak because stays here, that's why. Yes, because I party a lot, and all the clubs are open till 4 or 6 in the morning in Bombay. Usually in Delhi, I'm from Delhi, so Delhi में जो है कम clubs खुले होते हैं उस वक्त तक. यहाँ पे सारे खुले हैं. जल्दी घर जाना पड़ेगा. मुझे पसंद नहीं है. अब ये सुबह आता है आराम से. No limits. Obviously no limits. Party की कोई limit नहीं होनी चाहिए. So it's limitless. Also it's very very invisible. Something called vibe. Okay, you cannot really describe it what it is. Not here. But whenever you go the place, the people, you say यार vibe अच्छी नहीं थी. So which is what is very important, you enter and you know in first 5 seconds whether you like the vibe of that place or not. And the music. Yeah. I guess Which most is like important the is the music. People, everything. Everything. Thank you so much. Okay, can you do the bite, please? Bhagyashree, can you do the bite, please? Please just check 5 minutes of yours. Just check 5 minutes. Oh, roll, come on. Rolling. Really good to see you. Oh, you hardly come to any event. How come you are here, Bhagyashree? Well, they're friends of my husband, and LSD is just opening tonight, and we're here to say congratulations. Okay, LSD always reminds us what Ekta have done, like love, sex, and dhoka. What's your definition of love, smile, dance? Yeah, rolling. Yeah, man, rolling. So, what do you want to say about today night? What are you expecting? Yeah, I'm expecting, I think it's a launch of some club and LSD. Yeah. So, I'm expecting good crowd, a lot of masti with friends, meeting colleagues, people. Little bit drinks and everything. When we see your title LSD, remind our love sex and dhoka. Yeah, definitely. Yeah. In fact, abhi Dibakar Banerjee ke director, unki camp ke director ke saath film kari thi. So LSD ke saath to waise hi. So your picture releases great responses coming. What do you want to say? But one comment you really like. Sorry, one, I didn't get. One comment you really like your character. मेरा कैरेक्टर यार मैं उसमें पैसे उधार लेता रहता हूँ लोगों से तो यहाँ भी दे दो आई विल ट्राई इनसाइड कि कोई मुझे पैसे दे दे और मैं फोटो हो जाऊँ वो लेके सर
any upcoming project in your pipeline? It's coming out. I mean, like, I can't disclose that, to be very honest, but I'm in talks for a lot of things. So let's hope for the best time. Thank you so much. Yeah, thank you. जो बोला है वो ही पूछ रहा है, पहले ही बता रहा हूँ। एक्चुअली इस जगह का नाम एलएसडी इसलिए है क्योंकि लव, स्माइल एंड डांस, ये तीनों चीज़ें लाइफ में सबके लिए ज़रूरी है, जैसा आप लोग सब जानते हैं, इसलिए हमने इस जगह का नाम एलएसडी रखा है। क्योंकि या क्योंकि ये देरी एरिया ऐसा है क्योंकि जिसमें सबसे ज़्यादा क्राउड है और यू नो सबसे ज़्यादा एंजॉय करने वाले लोग रहते हैं, जो मस्ती करते हैं, बेसिकली लोग पसंद करते हैं अंधेरी में, दैट्स व्हाई। बिकॉज़ देयर इज अ जेंटलमैन नाइट, दैट्स व्हाई। या और दिस इज इंडियाज़ फर्स्ट क्लब जिसमें हमने रेडियम लगाया, कुछ ऐसा किया है कि यू नो एक अट्रैक्शन हो लोगों को, यूनिक जिसको बोलते हैं। बट वो उनका ही जहन में आता है, हमने सिर्फ लव, स्माइल एंड डांस, सिर्फ सिंपल तीन वर्ड रखे हैं। हाँ जी, या एक्चुअली हमने जो अपने क्लब का कॉन्सेप्ट रखा है ना, ये बिल्कुल अलग है। जैसे मैंने बताया कि इंडियाज़ फर्स्ट क्लब, इसमें रेडियम लगा हुआ, तो बेसिकली ये सब यू नो एक्टर्स को ज़्यादा पसंद आता है, उनकी थीम रखी है हमने, सो दैट्स व्हाई। यंगस्टर बेसिकली। या थैंक यू, थैंक यू। सेम दिस साइड ब्रदर, यहाँ आने की बहुत ख़ास वजह है ये क्लब जो है, पता चला होगा आपको शायद, मैं आजकल टीवी भी थोड़ा बहुत प्रोड्यूस कर ले रहा हूँ तो ये मेरे पार्टनर्स हैं उसमें, तो एंड ऑफ कोर्स मैं क्लब बहुत ज़्यादा नहीं जाता, बट चूंकि ये घर का है तो आ गया। क्या पसंद करता हूँ जब मैं नाइट क्लब, इट्स ऑल देयर इन एलएसडी, प्लीज कम एंड सी। Like awesome movie it was, awesome club it is. So one word. Okay, Jason, what next? Apart from you also started producing TV and all, what next is it? Next, kind of I'm a bit ready with my next film to announce, which I'm directing, and thoda bahut web series ka production. So let's see. Yeah, I've done it, so let's see when it's releasing. As an actor, sir, you can throw some light on the character, what you think? It's a Kanpuriya character, you know, you will love to see that character. Matlab gaon ka desi ladka, and jo unhone likha tha wo aisa friend hota hai na jo daba hua ho sunta ho, aur main thoda sa waisa ho gaya jo apne hi dost pe chadha rehta hai hamesha, to character ab jo hai wo zyada maza aa raha hai dekhne mein. Let's see. Bahut acha, Kunal ke saath, विशाल मिश्रा के साथ मैंने पहली बार काम किया, जयदीप भी है उसमें, जयदीप के साथ मैंने ऑलरेडी काम किया हुआ है, मगर जयदीप के साथ कभी हम लोगों ने स्क्रीन शेयर नहीं किया था क्योंकि वो पार्ट वन में थे, मैं पार्ट टू में था। इस बार स्क्रीन शेयर किया, बहुत मज़ा आया, और नए लोग भी हैं उसमें, करिश्मा शर्मा है, अच्छा लगा देख के। मैंने कल ये देखते ही मैंने राजू सर को मैसेज भी किया कि बस मैं भी बेल्ट बांध के तैयार हूँ 29 जून के लिए कि मैं अप्लाई कर जाऊँ देखने के लिए। थैंक यू सो मच। हाय हाय, जो जिशान भाई को वो आ पाई, रियली गुड टू
लव और साहिल बहुत नज़दीक के हैं मेरे शहर के, मतलब बेसिकली हरियाणा, वो यूपी, जाट भाई अलग अलग जगहों पे जाके अलग अलग तरीके से पैसा कमा रहे हैं, अच्छा है, बिजनेस करें, दिल लगाएं उसमें, मेहनत करें। मैं टू वी वेयर बहुत कम जाता हूँ, बहुत ही कम जगहों पर, बट अच्छा है, मुझे लगता है कि थोड़ी सी एनर्जी आपकी रिफॉर्म होती रहती है ऐसी जगहों पर जाकर, तो अगर आपको अच्छा लगता है तो आप जाइए, नहीं तो जी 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 नहीं, राजी बहुत ही अच्छा रिस्पांस मिला है। राजी एक बहुत ही यूनिक फिल्म है, पिछले कई सालों में इस तरह की फिल्में थोड़ी सी कम हुई हैं, और मेघना जी ने तलवार बनाई थी, आई रिमेंबर, मैंने एक बार अपने दोस्तों को कहा था कि काश मैं इस फिल्म में होता, तो शायद सुन ली भगवान ने और मैं उनकी अगली फिल्म में हूँ, और बहुत अच्छा रोल है, और जिस तरह की ट्रेलर आपने देखा है, एक पीरियड है, 1971 की कहानी है, और असली कहानी है, तो और ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगता है कि एक्चुअल में ये कहानी कुछ लोगों के साथ घटित हुई है, तो उसी में एक किरदार है, वो खालिद मीर उसका नाम है, और वो ट्रेनर है टू आलियाज कैरेक्टर, एंड इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर एवरीथिंग टू हर, उसकी सेफ्टी, उसकी ट्रेनिंग, उसकी या बहुत ही चैलेंजिंग रोल था इन अ वे कि आप कुछ थोड़ा सा एज भी प्ले करते हो, तो वो सब चीज़ें, और ऐसा नहीं कि एज प्ले करने में आपको फिजिकली ऐसा कुछ एज प्ले करनी है, मेंटली आपको एक एज प्ले करनी है, तो वो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा विद आलिया एंड मेघना, टू वॉल्केनिक लेडीज, टू बी विद देम एंड टू लर्न, स्पेशली विद मेघना, इट्स लाइक यू नो अपग्रेडेशन ऑफ योर सॉफ्टवेयर एक्टर, एज एन एक्टर, तो बहुत कमाल का एक्सपीरियंस था। मैंने दिवाकर सर के साथ दो फिल्में ख़त्म की हुई हैं, तो दोनों पोस्ट पे हैं, बॉम्बे टॉकीज 2 विच इज़ लव एंड लस्ट, 4 डायरेक्टर्स, 4 स्टोरीज, सो दिस टाइम आई एम विद संजय कपूर एंड मोनिशा कोइराला, मनीषा जी, और 3 लोगों की कहानी है, और दूसरी फिल्म उन्हीं के साथ, दिवाकर सर के साथ, यशराज बैनर के अंडर और दिवाकर सर के बैनर के अंडर है, सैंडी पिंकी फरार विद अर्जुन कपूर एंड परिणीति चोपड़ा एंड नीना गुप्ता जी, रघुवीर यादव, सो दोनों ही पोस्ट पे हैं, होपफुली इस साल आ जाएंगे। विश्वरूपम का भी ऐसा है कि कमल सर ने ट्वीट किया था कि वो शायद इस साल रिलीज़ करते हैं, आई थिंक इज टू बिजी विद द पॉलिटिकल पार्टी राइट नाउ, सो लेट्स होप। यस, अमेजिंग अमेजिंग, आई न्यू दैट That's going to be one of the biggest release this year. और मैं हिरानी सर का, मेरे FTI के सीनियर हैं, कभी से फैन रहा हूँ, विदु किरण चोपड़ा जी हैं, या फिर रणबीर सर के साथ मैंने एक फिल्म में छोटा सा रोल किया था, रॉकस्टार, आई लव देम, ऑल ऑफ देम, सो रियली रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू द फिल्म, एंड इट्स अमेजिंग, आई एम इन ऑ, सॉरी, जस्टिफाइड इज एन अंडरस्टेटमेंट, आई एम इन द ऑ ऑफ द पीस, ग्रेट, अमेजिंग, Thank you so much. भगवान तो सर्वत्र हैं सर, तो ओमनी प्रेजेंट है, मैंने सुना है भगवान जी। नाइट क्लब में सिर्फ ब्यूटी ब्यूटी ब्यूटी, मतलब हर चीज़ में ब्यूटी, इन द सेंस लाइक ड्रिंकिंग, ईटिंग, द एम्बियंस, द एवरीथिंग। सर मैंने कभी ट्राई किया नहीं वैसे LSD, जहाँ पूछ रहे हैं, पर सुनने में बहुत फैसिनेटिंग लगता है।
करते हैं एक्चुअली देखा जाए तो ये पूरा एरिया बड़ा हैपनिंग प्लेस हो चुका है, तो उसमें जैसे एलएसडी एक और यू नो चार चांद लगाने के लिए यहाँ आज उसकी ओपनिंग है। आई होप कि जिस तरह का माहौल हम लोग चाहते हैं नाइट पार्टी के लिए, वो ये माहौल पूरा यहाँ मिलेगा और मुझे लगता है लोग बहुत इन्जॉय करने वाले हैं। एलएसडी मुझे नाम बड़ा अट्रैक्टिव लगा, एलएसडी शॉर्ट फॉर्म में बहुत खूबसूरत नाम है और मुझे लगता है कि ये बहुत ही हैपनिंग प्लेस होने वाला है और बड़ा इजी आप कह सकते हैं फ्रेंड्स को कि आई एम जस्ट गोइंग टू एलएसडी। तो मुझे लगता है कि ये पहला दिमाग में ये आता है कि बड़ा स्वीट सा नाम है एलएसडी। थैंक यू।